तो दोस्तों बहुत सारे लोगों का एक सवाल होता है कि अगर मुझे कैट्स ने काट लिया है या स्क्रैच कर दिया है, तो दोस्तों क्या मुझे रेबीज़ का टीका लगवाना चाहिए कि नहीं लगवाना चाहिए? या फिर किटन्स ने जब मुझे काट लिया है या स्क्रैच कर दिया है, तो क्या मुझे रेबीज़ का टीका लगवाना चाहिए कि नहीं लगवाना चाहिए? तो दोस्तों मैं आपको शेड्यूल में बताऊँ तो सबसे पहले मैं बात करूँ अगर पर्शियन कैट की, अगर आपके कैट्स को वैक्सीनेशन हुआ है और जब उसके बच्चे होते हैं, तो अगर वो आपको कट करते हैं तो आपको कट करते हैं या नेल लगाते हैं तो आपको कोई भी वैक्सीनेशन की ज़रूरत तब तक नहीं है जब तक कि वो 2.5 से 3 महीने की नहीं होती है। अगर उसके बीच में आपको काट दिया तो आपको वैक्सीनेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन जब किटन 3 महीने की हो जाती है तो आपको सबसे पहले उसको रेबीज़ का टीका लगवाना है, क्योंकि 3 महीने के बाद उसको रेबीज़ का टीका लगता है। अब बात करते हैं एडल्ट कैट की। तो दोस्तों एडल्ट कैट को अगर वैक्सीनेशन है और वो साल में एक बार उसको वैक्सीनेशन होता है, तो आपको अगर वो कट करती है तो आपको कोई भी वैक्सीनेशन की ज़रूरत नहीं है।